Hello all of you. Today the series has been started, in which initially I will explain the syllabus of paper 1 for the beginners. The subjects included in paper 1 is history, economics, sociology, management, auditing and accounting, in which history is 65 marks and economics is 70 marks, and sociology, management and auditing is 65 marks. History, Indian history, Rajasthan history, world history. Now the syllabus of history. Number 1, prehistoric time to close to 18th century, in which all the civilization like Kalibangan all are included. Important dynasties, their administrative and revenue system, in which we include the administrative and revenue part of those dynasties that are coming there. Now the salient events of 19th and 20th century, in which the peasants and tribal movement is included, where Begu movement, like Bijolia movement, that are important in peasants movement. In today, in 2018, the question asked from peasants movement, then tribal movement is also included in it. Tribal movement, like Eka movement, the main leaders of tribal movements are to be studied. Now the political awakening, freedom movement and integration. In this, especially the 1857 revolt, where what are the Chavnis, where the Rajasthan revolt take place, like Nasirabad, Neemuch, we have to inculcate all those information in it. The major leaders during that political awakening is included in it. The fourth point, that is the heritage of Rajasthan, in which the performing and fine art. Performing means acting, dancing, and fine art mainly painting. Handicrafts and architecture. Handicrafts, various GI tags that are given to Rajasthan is included in it. Now the GI tags question in 2016 has asked. Architecture, various forts, various stepwells, various kotis that are made in Rajasthan. What the World Heritage Site has around six included, six forts are included in World Heritage Sites. We have to learn all of them. Now the fairs, festivals, folk music, folk dance, it is a subjective part, we have to memorize them. Important works of Rajasthani literature and dialects of Rajasthan. It is very important, in which the Rajasthani literature that is divided into Dingal and Pingal, dialects of Rajasthan, in East what we speak, in West what we speak, it is included in it. Various divisions that is given by various authors is testutary and all, we have to learn there. Saints, Lok Devtas, an eminent personality of Rajasthan. Here's Lok Devtas, the Panch Peers, an eminent personality in 2018, Dungarji Jawarji was asked. Now the part B, that is the Indian history and culture, it is very easy, in which the dancing, painting, architecture, literature from Indus civilization to British era was included. Now the Indus civilization to British era, Rig Ved, Kal, jo hai, wo include hoga. After that Maurya period, post-Maurya period, usme teen paintings jo include hui hai, wo sari cheeze isme include hongi. Up to British era we have to know about all these arts. Now the religious movements and the religious philosophy in ancient and medieval India. In ancient India, especially Buddhism and Jainism, we have to read, and in medieval India, we have to read like Bhaktism and Sufism. Bhaktism, Sufism question in 2016 and 2018 respectively has asked. Now the history of modern India from beginning to 19th century to 1965 AD, important battles and all are included in it. And recent exam in 2018, revolutionary movement was asked. Significant events, personalities and issues in this, Gandhiji, Jawaharlal Nehru and Gopal Krishna Gokhale, all are included in it.
It is very easy. Now, the Indian National Movement and its various streams, important contributors, contributions from different parts of country. In this, the Indian National Movement 1857 का जो revolt है वो include होगा. Important contributors क्या थे? किसी ने इसे first freedom of struggle कहा था. In 2013 the question was asked. 2016 also the 1857 revolt. 1857 का question 100% हमेशा आता है. Social religious reform movements in 19 and 20 century. 2018 में 10 marks question. Raja Ram Mohan Rai, Dayanand Saraswati, ये सब इसमें include होगा. Post independence consolidation and reorganization, accession of princely states and linguistic reorganization of states. इसमें accession of princely states में तीन जो states थी हमारी, हैदराबाद, जम्मू कश्मीर एंड दैट जूनागढ़, उनको कैसे include किया गया था. फिर linguistic reorganization of states में three committees बनी थी, JVP committee, धर कमेटी एंड रेस्पेक्टिव कमेटीज़. तो उसके साथ क्या हुआ था, इस बार 2018 में linguistic reorganization of states पे one question पूछा गया है. नेक्स्ट, दैट इज़ वेरी इजी पार्ट, दैट इज़ द मॉडर्न इंडिया अप टू 1950 AD. इन दिस अराउंड 12 मार्क्स क्वेश्चन वाज आस्क्ड इन मेंस एग्जाम. 1-2 मार्क डेफिनेशन और 10 मार्क का बड़ा क्वेश्चन आता है. रेनेसा रिफॉर्मेशन इज कॉजेज इट्स इम्पैक्ट्स इज डेफिनेशन वी हैव टू लर्न इट. एनलाइनमेंट में भी 2018 में क्वेश्चन पूछा है. डायरेक्ट डेफिनेशन. इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन अभी इतना टच नहीं किया गया है. इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन में कॉटन में ही क्यों किया गया, ब्रिटेन में ही क्यों हुआ, इंडिया का क्या इम्पैक्ट है, डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी क्या है, हम सब कुछ आने वाली सीरीज़ में पढ़ेंगे इन सब के बारे में. एम्पायरलिज्म एंड कॉलोनिज्म इन एशिया एंड अफ्रीका. अफ्रीका की स्लेव ट्रेड क्या थी. एशिया में हम इंक्लूड करेंगे व्हाट अबाउट चाइना, अबाउट जापान एंड अबाउट इंडिया. इम्पैक्ट ऑफ वर्ल्ड वार्स, दोनों वारों के बारे में अपन को कंक्लूड करना है यहाँ पे. वर्ल्ड वार वन एंड वर्ल्ड वार टू. वर्ल्ड वार टू इस बार पॉलिटिकल इम्पैक्ट 2018 में पूछा गया है, थोड़ा इम्पॉर्टेंट है. नाउ द नेक्स्ट इज द इकोनॉमिक्स इन विच इंडियन इकोनॉमी. इंडियन इकोनॉमी में मेजर सेक्टर्स एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री, सर्विस सेक्टर, बैंकिंग इंक्लूड होगा एंड मॉनेटरी पॉलिसी जो सेंट्रल बैंक देता है. बैंकिंग में मनी सप्लाई है, हाई पावर्ड मनी है, रोल एंड फंक्शंस ऑफ सेंट्रल बैंक है इस बार पूछा गया 2018 में. फाइनेंशियल इंक्लूजन क्या है, इश्यूज़ ऑफ NPA क्या है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, कमर्शियल बैंक का क्या यूटिलाइजेशन है, ये सब इंक्लूड होगा. डायरेक्ट डेफिनेशन और उनके बारे में डिस्क्रिप्शन. पब्लिक फाइनेंस इस बार पूछा गया है. टैक्स कंसोलिडेशन के बारे में, डायरेक्ट इनडायरेक्ट सब्सिडीज़ क्या हैं, टैक्स रिफॉर्म्स क्या हैं, डायरेक्ट टैक्स रिफॉर्म्स क्या हैं, इनडायरेक्ट टैक्स रिफॉर्म्स क्या हैं, GST क्या है, कैश ट्रांसफ़र, DBT इस बार फर्टिलाइज़र में 2018 को RS मेंस में पूछा गया है. रीसेंट ट्रेंड्स इन इकोनॉमी, फॉरेन कैपिटल, मल्टीनेशनल कॉरपोरेशंस, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, FDI, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इस बार ऑटोमेटिक रूट के बारे में 2018 में पूछा गया है. एग्जिम पॉलिसी, डेट इज़ द 12th फाइनेंस कमीशन. यहाँ पे 15th आना चाहिए बट 12th to 13th, 14th, 15th हम तीनों चारों पढ़ेंगे. पावर्टी एलिवेशन स्कीम्स, डायरेक्ट स्कीम्स का एक अपना पैराग्राफ उनको लर्न करना है यहाँ पे. नाउ द पार्ट बी वेरी इजी. वर्ल्ड इकोनॉमी हमेशा इजी होती है. यहाँ पे वर्ल्ड बैंक, IMF एंड WTO के बारे में पढ़ना है. इनकी रोल्स क्या हैं, रीसेंट डेवलपमेंट्स क्या हुई हैं, कौन सी सबमिट्स हुई हैं, ये हमें पता होना चाहिए. डेवलपिंग, एमर्जिंग एंड डेवलप कंट्रीज़ का हमें फंडा पता होना चाहिए कि व्हाट आर दीज डेवलपिंग इंडस्ट्रीज, डेवलपिंग कंट्रीज, सॉरी, डेवलप एंड एमर्जिंग कंट्रीज एंड डेवलप्ड कंट्रीज़. इंडिया एंड ग्लोबल सिनेरियो, इस बार ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस में इंडिया ने जो 77th रैंक पाई है उसका 2018 में क्वेश्चन पूछा गया है, वो यहीं से आया है. इसके बाद इकोनॉमी ऑफ राजस्थान है. इसमें जो सारे सेक्टर्स हैं इकोनॉमी ऑफ राजस्थान, तो इकोनॉमिक सर्वे अगर आप पढ़ लेते हैं देन इट इज़ मोर देन इनफ. एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फॉरेस्ट्री, डेयरी, एनिमल हस्बेंड्री, एग्जैक्टली डेफिनेशंस, एग्जैक्टली वर्ड्स दिए गए हैं इकोनॉमिक सर्वे में. हमें वहाँ से बस लेना है और उसको समझना है. इंडस्ट्रियल सेक्टर हो गया, ग्रोथ डेवलपमेंट प्लानिंग हो गई, रीसेंट डेवलपमेंट्स, इश्यूज़ इन सर्विस सेक्टर ऑफ राजस्थान हो गया, प्रोजेक्ट्स हो गए, डेवलपमेंट, मेजर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स, घाट की गुन्नी, ये सारे जो प्रोजेक्ट्स बन रहे हैं अपने, जो ये बारमेन रिफाइनरी बन रही है, इन सब के बारे में हमें पढ़ना है. डेटा ऑल आर इंक्लूडेड इन इकोनॉमिक सर्वे ऑफ राजस्थान. पब्लिक PPP मॉडल है. PPP मॉडल में हमारा विजन 2020 क्या है, PPP मॉडल में एशियन डेवलपमेंट बैंक क्या कर रहा है, वर्ल्ड बैंक क्या कर रहा है, ये सब कुछ हमें इसमें इंक्लूड करना है. डेमोग्राफिक सिनेरियो ऑफ स्टेट्स एंड इट्स इम्पैक्ट ऑन राजस्थान इकोनॉमी, इट इंक्लूड्स
कि हमारे कितना डेमोग्राफिक डिविडेंट है, कितने चाइल्ड 0 to 6 बॉर्न हो रहे हैं, लिटरेसी क्या है, एजुकेशन कितनी है अपनी, कितना अपना रेवेन्यू है, ये सब कुछ इसमें इंक्लूड होगा. कितना मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट है, इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट है, दैट ऑल आर इंक्लूडेड इन इट. नाउ द थर्ड पार्ट दैट इज़ वेरी इजी, इट इज़ कमिंग अराउंड 65 मार्क्स, 2 or 5 मार्क्स के क्वेश्चन ही इसमें इंक्लूड होंगे. इसमें 3 टॉपिक्स होंगे, सोशोलॉजी, मैनेजमेंट एंड अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग. सोशोलॉजी, सोशोलॉजी में सोशोलॉजिकल थॉट्स इन इंडिया, सोशल वैल्यूज़ की डेफिनेशन, कास्ट क्लास में डिवाइडेशन आना चाहिए, ऑक्यूपेशन, संस्कृतिजेशन, वर्ण आश्रम, पुरुषार्थ एंड संस्कार, सेकुलरिज्म, इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स ऑफ सोसाइटी, भील के बारे में, ट्राइबल कम्युनिटी में 2016 में 10 मार्क्स क्वेश्चन इन ज्योग्राफी, इट इज आस्क्ड मीना एंड गरासिया. सबकी एग्जैक्ट डेफिनेशन, सेकुलरिज्म का क्या सोसाइटी पे इम्पैक्ट है, इस बार 2018 में ये क्वेश्चन पूछा गया है. संस्कार व्यवस्था में सीमांतों एंड संस्कार इस बार 2018 में पूछा गया है. ये सब कुछ हमें इसमें डेवलप करना है, इजी डेफिनेशंस लर्न करनी है, और 2 मार्क्स और 5 मार्क्स के ही क्वेश्चंस इसमें आएंगे. नाउ द पार्ट बी, मैनेजमेंट. मैनेजमेंट में इनिशियली हमारा कॉन्सेप्ट, प्रोसेस, टेक्निक्स, पॉजिटिव कॉर पर डिपेंड करेगा. प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्शन, कोऑर्डिनेशन एंड कंट्रोल, डिसीजन मेकिंग इसमें इंक्लूडेड. डायरेक्ट डेफिनेशन, इनके फीचर्स, इनकी इंपॉर्टेंस एक मैनेजमेंट में क्या होती है वो हमें देखना है. इसके साथ मैनेजमेंट का स्कोप, कंसेप्ट और उसके फंक्शंस जो अभी मैंने बताए वो हमें देखना है, बहुत ईजी है. दूसरा है कंसेप्ट ऑफ मार्केटिंग. इसमें मार्केटिंग मिक्स के 4 P's होते हैं, प्रोडक्ट, प्राइस, प्लेस, प्रमोशन. प्राइस के बारे में पिछली बार 2016 में पूछा गया था. थर्ड है मैक्सिमाइजेशन ऑफ वेल्थ, सोर्स ऑफ फाइनेंस, शॉर्ट टर्म, लॉन्ग टर्म, कैपिटल स्ट्रक्चर. डायरेक्ट डेफिनेशन इन 2016, कॉस्ट ऑफ कैपिटल. डेफिनेशन, मेन थ्योरीज ऑफ लीडरशिप, मोटिवेशन, कम्युनिकेशन. इस बार टू फैक्टर थ्योरी मोटिवेशन की 2018 में पूछी गई थी. कम्युनिकेशन इन डायरेक्ट, डायरेक्ट कम्युनिकेशन इन 2016 RS एग्जाम. बेसिक्स ऑफ रिक्रूटमेंट क्या होता है, रिक्रूटमेंट सिलेक्शन में डिफरेंस क्या होता है, इंडक्शन, ट्रेनिंग, डेवलपमेंट क्या होता है, अप्रेजल सिस्टम क्या होता है, इनके बारे में पढ़ेंगे आगे. लास्ट पार्ट है ऑडिटिंग एंड अकाउंटिंग, बहुत ही ईजी. इस बार रेशियो एनालिसिस पूछा गया था, एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट. हर तरह के फाइनेंशियल स्टेटमेंट होते हैं, रेशियो एनालिसिस होता है, कंपैरेटिव एनालिसिस होता है, और क्या कहते हैं, कॉमन साइज फाइनेंशियल स्टेटमेंट होता है, वो सब हम पढ़ेंगे. वर्किंग कैपिटल का बेसिक क्या है, मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड सोशल अकाउंटिंग क्या होता है, मीनिंग एंड ऑब्जेक्टिव ऑफ ऑडिटिंग क्या है, इंटरनल कंट्रोल क्या है, इंटरनल ऑडिट से इसका क्या डिफरेंस है, सोशल परफॉर्मेंस एंड एफिशिएंसी ऑडिट क्या होती है, बेसिक्स ऑफ बजटिंग क्या है. पिछली बार फिक्स बजट एंड फ्लेक्सिबल बजट में डिफरेंस पूछा था 2016 में. बजटरी कंट्रोल हम क्यों करते हैं, डेट ऑल आर इंक्लूडेड इन ऑडिटिंग एंड अकाउंटिंग. इट इज़ अ वेरी इजी सिलेबस एंड अराउंड 100 मार्क्स कैन बी स्कोर इन दिस पार्ट पेपर 1. I am giving all the notes and video lectures in coming lectures of mine, in for especially for the English medium students, and that's it. Thank you.